आज मैं टोड्रिल कफ सिरप के बारे में बात करने जा रहा हूँ, जो कि 100 ml का बोतल है। ये टोड्रिल टोडक्यू कंपनी बनाती है। सबसे पहले इसके कंपोजिशन के बारे में बात कर लेते हैं। इसका कंपोजिशन जो है, ईच 5 ml डाइफेनाहाइड्रामाइन हाइड्रोक्लोराइड, 14.08 मिलीग्राम अमोनियम क्लोराइड, 138 मिलीग्राम सोडियम सिट्रेट 57.03 मिलीग्राम है, जो कि खांसी से राहत देता है। डाइफेनाहाइड्रामाइन एक एंटी एलर्जिक दवा है, जो एलर्जी के लक्षण जैसे नाक बहना, आँख से पानी गिरना एवं छींक आने की स्थिति में राहत पहुंचाता है। अमोनियम क्लोराइड एक एक्सपेक्टोरेंट है, जो बलगम की चिपचिपाहट को कम करता है। सोडियम साइट्रेट एक म्यूकोलाइटिक है, जो म्यूकस को पतला तथा कम चिपचिपा बनाता है और इस प्रकार की खांसी का बाहर निकालना आसान बनाता है। अब मैं इसके डोज के बारे में बात कर लेता हूँ। वैसे कोई भी मेडिसिन बिना डॉक्टर के सलाह पे ना ले, क्योंकि डॉक्टर के पास जाने से उसके फिजिकल जांच होने के बाद डोज डिसाइड किया जाता है। वैसे जनरली हम बात कर लेते हैं डोज के बारे में, जो डोज दिया जाता है इसका। तो जो 6 ब्रश से लेकर 12 ब्रश तक को हम 1 चम्मच 3 टाइम यानी 5 ml दे सकते हैं। अगर 12 ब्रश से ऊपर है तो इसको फिर 2 चम्मच 3 टाइम दे सकते हैं। और इसका कुछ साइड इफ़ेक्ट है, नौसिया वोमिटिंग कॉमन साइड इफ़ेक्ट है, कुछ विशेष नहीं है। इसमें कुछ कॉन्ट्राइंडिकेशन है, जैसे गर्भावस्था में इसको बिल्कुल नहीं देना चाहिए, वो तो असुरक्षित माना जाता है। और किडनी डिसीज में भी नहीं दिया जाता है, किडनी की बीमारी वाले पेशेंट में भी नहीं देना चाहिए। उसके बाद ये एल्कोहल के साथ ना ले, बिल्कुल ना ले। एक बहुत ही अच्छा कफ सिरप है, खांसी को बहुत जल्द आराम करता है। तो अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, ऐसे ही दवाओं के बारे में रिव्यू पाने के लिए। थैंक यू, बहुत बहुत धन्यवाद।